सरकारी ऑफिस से दूधू को ब्रांडेड सीपीयू आया, इसमें करना एसएसडी अपग्रेड। करो फिर। कस्टमर बता रहे थे 40-50 हजार का पीसी है और न्यू भी है, लेकिन इतना स्लो चलता है कि कुछ कहना नहीं। लगता है जहाँ से परचेज हुआ वो ठग लिया। अरे तू जा रही। ये लेटेस्ट है, लेकिन इसमें हार्ड ड्राइव लगा है जो डेटा केबी में रीड राइट करता है। अब 256 जीबी का एसएसडी लगा देंगे, अब जीबी में रीड राइट करेगा और रफा रफ चलेगा भी। फटाफट एसएसडी को दोनों पीसी में कनेक्ट करके दोनों में विंडो अपडेट कर दिए और सारा ड्राइवर भी, और कस्टमर के कहने पे हार्ड ड्राइव को डिस्कनेक्ट करके छोड़ दिए। इसमें i5 का 11th जनरेशन 4 GB रैम 256 एसएसडी और 2 GB का GT 710 ग्राफिक कार्ड। एसएसडी लगने के बाद पीसी रपा रप ओपन होने लगा। बाय बाय टाटा।